वेलकम बैक गुडविल टेक। तो मेरे पास अभी एक लिनोवो का लैपटॉप है और कस्टमर ने मुझे बोला है कि मेरा ना इसमें कीबोर्ड चल नहीं रहा है। तो मैं इसको एक बार चेक कर लेता हूँ कि इनके कीबोर्ड में कुछ कीज़ नहीं चल रही हैं या पूरा ही कीबोर्ड वर्क नहीं कर रहा है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि पूरा कीबोर्ड अगर नहीं चले तो हम इसके पत्ते को एक बार रिफिट कर लें, इससे भी 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। हाँ, अगर कुछ कीज़ मिस है तो जैसे कि मैं चेक कर रहा हूँ, इसमें विंडो 3 4 ASDF वर्क नहीं कर रही है, कुछ नंबर लॉक भी नहीं चल रहे हैं, नंबर्स की भी नहीं चल रही है। तो मैं एक बार इसका नोटपैड ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद हम इसको प्रॉपर चेक कर पाएंगे कि कुछ कीज़ मिसिंग है या पूरा ही बंद है। तो ये मैंने नोटपैड ओपन किया माउस से और यहाँ पे अब हम चेक करते हैं इसको लाइन वाइज। तो आपके सामने स्क्रीन पे आप देखें 1 2 3 4 5 6 7 8, ये तो ठीक है, फर्स्ट रो ठीक है। सेकंड लाइन ASDFC वाली भी देख लें आप। तो मैंने चेक किया, इसमें फाउंड हुआ कि बस एंटर की वर्क नहीं कर रहा है, इसमें एंटर की मिसिंग है और विंडो की मिसिंग है। दूसरा एंटर वर्क कर रहा है लेकिन बेस में ये पेच लगे हुए हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ओपनर का यूज़ करके बेस को रिमूव किया इसमें से मैंने। अब सबसे पहले ध्यान रखना है कि बैटरी हमने रिमूव करनी है। बैटरी क्यों रिमूव करनी है कि अगर कोई हमारा टूल्स मदरबोर्ड पे टच हो जाता है तो वहाँ पे वो आईसी शॉर्ट होने का रिस्क होता है। तो इसलिए सबसे पहले बैटरी की वायर रिमूव करनी है। अब मैं यहाँ पे नया कीबोर्ड लगा के चेक कर रहा हूँ, बट क्या है कि मेरे पास जो नया कीबोर्ड है इसमें कुछ प्रॉब्लम है, इसकी वजह से मैं दूसरा कीबोर्ड लगा रहा हूँ। क्योंकि कुछ नए प्रोडक्ट में प्रॉब्लम कभी कभी आ जाती है, तो मेरे पास दूसरा कीबोर्ड भी है स्पेयर पार्ट, तो मैं उसका भी यूज़ करता हूँ। चलो, इसमें है ये ब्लू पत्ती जो है। अब मैं इसको फिट करता हूँ, बिल्कुल ध्यान से फिट करना है क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना, टेढ़ा लग जाता है, प्रॉब्लम कर जाता है, फिर बाद में कीज़ नहीं चलती प्रॉपर। तो अभी मैंने इसको फिट किया है, बैटरी की वायर दोबारा लगा रहा हूँ। अब इसको मैं, क्योंकि इसका पावर बटन हमारे कीबोर्ड में, उससे मैंने इसको ऑन किया। अब फिर से चलते हैं नोटपैड पे। नोटपैड इसका विंडो काम कर रहा है, विंडो की काम किया मैंने, विंडो से सर्च कर लिया। इनका कोई सॉफ्टवेयर बीच में परेशान करता है मुझे बार बार। चलो, अब नोटपैड पे अब की सारी चेक करूँगा मैं कि कोई की मिसिंग तो नहीं है इसमें। प्रॉपर चेक कर लेना क्योंकि ये इंटरनल कीबोर्ड है, एक बार लग जाता है तो फिर सारा प्रोसेस वही होगा, मदरबोर्ड निकालने के बाद ही फिट होता है। तो इसलिए पहले ही यहाँ पे सारी की चेक कर लेनी है। तो मैंने जैसे चेक किया तो सारी की वर्किंग में है, तो हमारी तरफ से कीबोर्ड की टेस्टिंग हो गई है। तो इसको क्लोज करके अब अल्टर F4 करके अब मैं शट डाउन करता हूँ। यहाँ पे शट डाउन करने के बाद कीबोर्ड की वायर निकालूंगा क्योंकि टेस्ट हमने कर लिया है। बैटरी की वायर निकाल के अब SSD को इसमें से रिमूव करूँगा। स्टेप बाय स्टेप हमने एक एक पार्ट इसमें से बाहर निकाल देने हैं। ध्यान रखना है जो पार्ट जहाँ का है वापस हमने वहीं लगाना है प्रॉपर तरीके से। तो अभी इसमें से मैं फ़ैन, वाईफाई कार्ड सब रिमूव कर दूँगा क्योंकि इसके लिए कीबोर्ड को फिट करने के लिए हमें सारा कुछ निकालना पड़ता है इसमें से। तो सबसे पहले यहाँ से मैं इसकी डिस्प्ले को अलग कर दूँगा क्योंकि डिस्प्ले टूटने का चांस होता है रिपेयर करने के टाइम में, क्योंकि हमने इसको जो रिपेयर करना है वो आयरन के थ्रू रिपेयर करना है। तो स्क्रीन पे आयरन की हीट भी जा सकती है, तो इसलिए जो भी चीज़ हमें प्रॉब्लम लगता है इसमें कि प्रॉब्लम करेगी तो उसको हमने यहाँ से रिमूव कर देना पहले। तो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ से मैंने मदरबोर्ड को भी बाहर निकाल दिया, ये आप देख सकते हैं। चलिए, अब हमारा अगला रोल इसमें जो है, मेन रोल ये है, जो कीबोर्ड के नीचे स्टील का एक शीट लगा होता है, उसको हमने इसमें से रिमूव करना है। तो इसके लिए मैं एक ओपनर का यूज़ करूँगा यहाँ पे।
ओपनर के थ्रू मैं इसको रिमूव करता जाऊंगा। ध्यान रखना है कि नीचे टच पैड ना टूटे, नहीं तो फिर कस्टमर को हमें दूसरा टच पैड देना पड़ सकता है। तो इसको मैंने यहाँ से धीरे धीरे ओपनर के थ्रू इसको रिमूव कर दिया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये हाँ, रिमूव करने के दौरान ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, कोई नहीं, उसका कोई इशू नहीं है। कीबोर्ड भी निकाल लो ऐसे ही। कीबोर्ड निकालने के बाद यहाँ पे नया कीबोर्ड हमने रख दिया। अब चलो अब आगे बढ़ते हैं। इसमें जो कीबोर्ड जब रखते हैं तो यहाँ पे पूरा नीचे से प्लास्टिक के ना जो नीचे की प्लास्टिक है वो आपको कीबोर्ड के अंदर शो करेगी। कीबोर्ड में देखो छोटे छोटे 6 होल बने हुए हैं, और आयरन से उस प्लास्टिक को हमने जलाना है, पिघलाना है उसके ऊपर। जब उसको पिघलाते हैं तो वो उसका एक लॉक बन जाएगा। इससे क्या होगा कि हमारा कीबोर्ड इसमें से बाहर नहीं निकलेगा, उसको पकड़ मिल जाएगी। बिल्कुल ध्यान से करना है। देखो हम देख सकते हैं बिल्कुल गैप नहीं है, ये हमारा कीबोर्ड फिट हो गया है। अब जो इसमें स्टील की जो ये प्लेट दी हुई है इसको सीधा करके हम वापस यहीं पे फिट कर देंगे। इसको भी फिट करने के बाद इसमें भी नीचे से प्लास्टिक के ना जो लगे हुए हैं पिघलाने के लिए होते हैं, हम इसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, उसको फिर से गला सकते हैं। हाँ, कुछ प्लास्टिक निकालते जब रिमूव करते हैं उसी टाइम टूट जाती हैं, तो उसके लिए हम कोई एक्स्ट्रा प्लास्टिक का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि जहाँ पे हमें लगता है कि हाँ ये अब खाने में फिट नहीं बैठ रहा है, खाँचे में नहीं लग रहा है, लॉक फिट नहीं हो रहा है, तो उस केस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और ध्यान रखना है जहाँ पे कीबोर्ड का पत्ता है वहाँ पे बिल्कुल केयरफुली करना है, ताकि कीबोर्ड का पत्ता है अगर वो हल्का सा भी जल जाता है तो वो कीबोर्ड आपका ख़राब हो जाएगा। बिल्कुल इसको ध्यान में रखते हुए हमने कर देना। मैंने आउटसाइड स्टील अगर पकड़ बच जाती है तो कीबोर्ड आपका अंदर फिट रहेगा। अब आप देख सकते हैं पकड़ अच्छी हो गई है। कुछ जगह पे पकड़ नहीं बनी है तो मैं एक प्लास्टिक का टुकड़ा है मेरे पास, इसको यूज़ कर रहा हूँ मैं, इसको पिघला रहा हूँ इस पर। और बिल्कुल ध्यान से करना है क्योंकि यहाँ पे माउस की जो टच पैड है उसकी वायर गई हुई है, कीबोर्ड की वायर गई है, तो बिल्कुल ध्यान से करना है क्योंकि आयरन बिल्कुल गर्म होता है, वो टच होगा पिघल जाएगा बिल्कुल। बाकी एरिया में जो 3 साइड है उसमें इतना रिस्क नहीं है, लेकिन जो ये 1 साइड है जहाँ पे ये वायर है इसका बिल्कुल ध्यान देना है। अब हम इसको, अब ये हमारी तरफ से ओके हो गया। अब इसको हम पैक करते हैं। कीबोर्ड तो फिट हो गया, उसका पत्ता फिट हो गया। अभी मदरबोर्ड को हमने फिट करना है स्टेप बाय स्टेप। जैसे रिमूव किया था वैसे ही हम इसको लगा देंगे बिल्कुल ध्यान से, क्योंकि क्या होता है इस केस में जब हम दोबारा मदरबोर्ड फिट करते हैं तो लैपटॉप कभी कभी ऑन भी नहीं हो पाता है। तो वजह क्या होती है, तो जो ये नीचे हमने स्टील की जो प्लेट लगाई है उसके ऊपर प्लास्टिक होती है, उसकी वजह से अगर वो प्लास्टिक ना लगाएं तो मदरबोर्ड शॉर्ट हो जाता है। मदरबोर्ड शॉर्ट हो जाता है तो फिर वो ऑन नहीं होगा, डिस्प्ले नहीं आएगी, तो उसका भी ध्यान ज़रूर रखना है। तो चलो अभी तो इसमें स्टील का जो प्लेट है उसके ऊपर प्लास्टिक चिपकी हुई थी, जहाँ पे नहीं होती है या फट जाती है तो वहाँ पे हम सेलो टेप का यूज़ कर सकते हैं। तो चलो अब हमने इसमें यहाँ पे लगा दिया है, पंखा भी लगा दिया। पंखा लगाने के साथ अब ये वाईफाई यूज़ करने के लिए हम इसको वाईफाई यहाँ पे लगाते हैं। पंखे के साथ वाईफाई की वायर आई हुई है, इसको फिट करते हैं। स्टेप बाय स्टेप सारी वायर लगाते हैं, सारे कनेक्टर जोड़ते हैं। ये अब हमने यहाँ पे कीबोर्ड का कनेक्टर भी लगा दिया। अब बैटरी लगाएंगे यहाँ पे। सारे पेज चेक कर लेने हैं पहले, क्योंकि बैटरी की वायर तभी लगानी है, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम बैटरी की वायर लगा दें स्क्रू ड्राइवर में से अगर पेच गिर जाता है, मैग्नेट जो हमारे होता है स्क्रू ड्राइवर में, तो बोर्ड शॉर्ट होने का चांस रहता है। ठीक है, तो अब इसको हम आगे चेक करते हैं। ये हमारे SSD लग गया, इसको फिट कर देते हैं। यहाँ पे क्या है ना, ऑप्शन अच्छा नहीं दिया हुआ कंपनी ने SSD के लिए, इसलिए मुझे यहाँ पे टेप लगा के इसको फिट करना पड़ा। ये हमने अब इसको ऑलमोस्ट पैक कर लिया है। और पैक करने के बाद एक बार चारों तरफ नज़र घुमा लेनी, कोई कनेक्टर तो नहीं छूटा हमारा। जैसे वाईफाई की वायर मिसिंग हो जाती है, कभी स्पीकर की वायर मिसिंग हो जाती है, अगर नहीं है बस ठीक है। तब एक बार इसको हम ऑन करके देख लेते हैं स्क्रीन आ रही है या नहीं आ रही है। जैसे कि मैं चेक किया तो ये अब आपके सामने चेक कर सकते हैं सारी की वर्किंग है।
कस्टमर ने बोला था मेरी वर्क ही नहीं कर रही है, अभी तो यहाँ पे हमने टेस्ट कर लिया है। तो इस तरीके से आप लेनोवो के लैपटॉप के कीबोर्ड को चेंज कर